एक दिन एक तोते को ज़मीन पे छोटा सा बीज मिला। सब हंस रहे थे, इससे क्या होगा। तोते ने चक्कर नहीं लगाया, बीज को मिट्टी में दबा दिया। दिन बीते, बारिश आई, वहीं एक हरा पेड़ उगाया। तोता मुस्कुराया, छोटी शुरुआत ही बड़ा फल देती है। पसंद आए तो लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब, शेयर करो, मोटिवेशन फैलाओ।